पकड़ रहे हो यार, क्या हो गया? अच्छा अच्छा बात सुनो, बात क्या हो गया भाई? अच्छा क्या हो गया? क्या मैं तेरे को बोल क्या हो गया? किसको चुतिया बोल रहा है? खैर तो है? नहीं खैर तो है? कपड़े खराब कर, घर से मार खा के आया है क्या? मार क्यों खा अबे के आया ओ तू? चूत किसको कह रहा है? तू खामा खाई मर जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या कर रहे हो भाई? यार क्या हो गया? क्या हो गया? क्या साफ क्यों कर रहे हो? गाली किसको दे रहा है? अरे भाई साफ भाई क्यों कर रहे हो फिर? देख रहा है तेरे सामने एक मरीज है, तेरे को सलाम। पागल हो गया अपन। क्या हो गया? कपड़े खराब किए। क्या हो गया भाई? क्या नजला हो गया? चमार लगाऊंगा ऐसा? क्यों चमार लगाएगा भाई? नजला हो गया? क्या हो गया? अजीब बंदा है। तो क्या हो गया? बिला वजह थप्पड़ मारेगा क्या? क्या हो गया? नए कपड़े खराब कर तो रहे। अबे मैंने तेरे को क्या किया? मैं तो नीचे करके किया है ना। नीचे साइड में होगी कल ना। अब बंद तू मेरे बराबर से आ रहा है, मैं इसमें मेरा कसूर है क्या? भाईजान टाइम क्या हो रहा है यार? यार थोड़ा तेज बात करो यार, मुझे तो समझ नहीं आ रहा यार। क्या हो गया? हाँ क्या टाइम? पौने 6 हो रहा है। क्या कर रहे हो भैया? ये क्या हो गया? करो। क्या हो गया नमाज के कपड़े हमारे यार? कर रहे हो आप? नजला हो गया यार। क्या हो गया यार? हो गया यार? नजला हो गया है? क्या हो गया? क्यों हो गया नजला? अल्लाह लगाऊंगा अच्छी बात नहीं है। अच्छा बात सुन सही है ना? चूतिया तू होएगा, सही है? समझ आई? नहीं कि बाप का नहीं खाता हूँ मैं। बाप का नहीं खा रहा, गलती तो हुई है ना। क्या है किसकी गलती है? क्या कर दिया मैंने? क्या कर दिया मैंने? से चलना भाई। अबे नजला हो गया है, मेरे को नजला हो गया। क्या हो गया? क्या हो गया? क्यों क्यों चमाटे लगाएगा? नजला हो गया है? क्या हो गया? तू डॉक्टर है क्या? डॉक्टर क्या हो गया है? अबे खामा खाई मर जाएगा। तेरे को अम्मी अबू ने मार के निकाला है क्या बाहर? मार के क्या हो गया? निकाला खा पुलिया भी। नहीं मुझे तो ऐसा लग रहा, तू साइको लग रहा है मुझे दिमाग से। किसी डॉक्टर को बुलाता हो, उसको जाके इलाज करवा जाके। चूतिया फिर चूतिया नहीं बोल, सही है ना? पहले मेरा दिमाग स्टार्ट हो रहा है यार। से अच्छा बात सुन, मुझे रास्ता बता यहाँ से। अरे भाई पागल हो गया। क्या हो गया भाई? क्या हो गया? क्या हो गया? साफ कहाँ किया है? कौन से अच्छे कपड़े पहन के आया? तू भी तो जमीन पे बैठा है। क्या हो गया? आपसे ज्यादा अच्छे हैं, आप जाओ। कहाँ से अच्छे हैं? मुझे तो नजर ही नहीं आ रहे। आपके सामने मरीज खड़ा है यार, आपसे मेरे रास्ता पूछ रहा हूँ। मुँहमारी कर रहे हो मेरे साथ आके यार। मुँहमारी ना करें, बस रास्ता उधर है। क्या रास्ता उधर है? मुझे नहीं आप पता। मुझे गाली कैसे दे रहे हो? मुझे ये बात सीखे, बाप का रोड नहीं है, सही है ना? सही है ना? अच्छा बात ये क्या हो गया? खराब कर रहे हो। तो तेरे को बता रहा हूँ ना यार, मेरे को खांसी होगी, नजला हो गया। तू डॉक्टर थोड़ी है, मेरे को सही करेगा यार? मैं क्या अबे भाई क्या हो गया यार? क्या हो गया? नमाज के कपड़े हमारे। तो सिर्फ तेरे ही कपड़े नमाज के हैं, हमारे तो जैसे है ही नहीं, है ना? नमाज के कपड़े हमारे। हाँ सिर्फ तू ही जाके नमाज पढ़ता है, हम तो पढ़ते ही नहीं है ना? हाँ चले जाओ। क्या हो गया ना? क्या मजा है यार? दिमाग नहीं खराब। अबे मैं तेरे को बोल नो। क्या हो गया भाई? क्या हो गया? क्या नए कपड़े खराब? अच्छा क्या हो गया भाई? क्या हो गया? क्या हो गया? क्या हो गया? नए कपड़े खराब कर रहे हैं। हाथ हटा। अच्छा मजाक कर रहा हूँ, बात सुनना। तू क्यों बता के करना यार? क्या हो गया? बता के थोड़ी किया जाता है मजाक। प्रैंक बना रहा हूँ ना। क्या हो गया? वो देखो यार कैमरा लगी हुई है, बता के थोड़ी करते हैं यार हम प्रैंक। अच्छा हाथ हिला दो यार सामने। उधर ये क्या मसला है भाई? रास्ता उधर है, इधर क्या कर रहे हैं आप? कुछ नहीं हुआ है, उधर। अच्छा बात सुन, क्या हो गया भाई? अच्छा क्या हो गया? क्या हो गया? क्या हुआ? नमाज के कपड़े यार, मेरे कपड़े जैसे है ही नहीं। क्या हो गया? लड़ रहा क्यों है यार? चले जाओ यार। क्या हो गया? सेहत के कैप्सूल खा के आता है क्या? क्या हो गया? मेरे को नजला है, मैं क्या करूँ? क्या? अबे भाई मजाक करा। अच्छा बात सुन, इधर आ। तू मुझे झाड़ियों में क्यों लेके जा रहा है? मुझे तू सही बंदा नहीं लग रहा। वीडियो बना रहे हैं हम, पब्लिक प्रैंक बनाता हूँ। हाथ हिला दो यार। क्या भाई क्या हो गया? एक जने को तुम मरीज को पकड़ रहे हो यार, क्या हो गया? अच्छा बात सुनो, मैं मजाक कर रहा हूँ, मैं यूट्यूब पे वीडियो बनाता हूँ। क्या हो गया?
और अच्छा मजाक कर रहा हूँ, तू अपना मोबाइल भी गिरा दिया है भाई। मजाक कर रहा हूँ। अच्छा बात सुन, मजाक कर, वो अपनी मोबाइल उठा। इतनी अच्छा बात सुन ना यार, तू मुक्के लगा रहा है इतनी जोर से यार। अच्छा मैं कैमरा में देखो, मैं वीडियो बना रहा हूँ, आप तो मोबाइल भी फेंक दिया यार आपने। मोबाइल कैसे यार? अच्छा हाथ हिला दो यार, वीडियो बना रहा हूँ।